अल्लाह की रज़ा दुखी इंसानियत की खिदमत में है। इसी माटो के साथ मैं आज जनाब की खिदमत में फिर एक नए टॉपिक एक नया मौजू लेकर हाज़िर हुआ हूँ। इस मौजू का नाम है खांसी। मेरे नज़दीक खांसी आम बड़ी बड़ी 3 किस्में हैं। नंबर 1 बलगमी खांसी, नंबर 2 खुशक खांसी और नंबर 3 काली खांसी। बलगमी खांसी जिसके साथ बलगम होती है, खंगार आता है, और इसमें भी 2 किस्म की होती है बलगम। एक बलगम पतली सी होती है, यानी पतली जो आम निकलती रहती है। एक होती है गाढ़ी बलगम जो खंगार की शक्ल में सामने आती है, और एक ऐसी बलगम भी होती है थोड़ी सी जो आप महसूस करेंगे कि वो निकलती नहीं है, चिमटी होती है गले में, समझ जाइए। जो गाढ़ी बलगम होती है इसका बहुत ख़ास ख्याल रखना चाहिए। ये इसकी एहतियात ना की जाए तो ये आगे जाकर बलगमी दमा की शक्ल अख्तियार कर लेती है, जिससे बाद दफ़ा रात को सोते वक्त नाक भी बंद हो जाता है। इसमें मैं आपको एक आजमूदा सा नुस्खा बताने लगा हूँ, ये नोट कर लें। बलगमी दमा हो या बलगम गाढ़ी हो तो उसमें ये 4 दवाइयाँ हैं। नंबर 1 है आर्सेनिक एल्बम, नंबर 2 है परसल्फर, और नंबर 3 है नेट्रम सल्फ, और नंबर 4 है एपिकाप। ये चारों दवाइयाँ 200 में ले लें और इस्तेमाल करें। अल्लाह ताला के फजल और एहसान देखें। दूसरी किस्म की जो मैं आपसे बहस कर रहा था या बता रहा था या आपसे बात कर रहा था, वो है खुशक खांसी। ये भी बड़ी अजब किस्म की होती है। ये भी सोने नहीं देती, बार बार गले में बार बार छोटी छोटी भी खांसी होती है, जिससे बड़ा आदमी उठ कर बैठ जाता है, बड़ा महसूस करता है कि ये क्या है। इसमें 2 बल्कि 3 दवाइयाँ मिलाकर भी आप ले सकते हैं। ये बड़ा एक अच्छा नुस्खा है बायो केमिकल का। इसमें आप फेरमफास, मैगफास, काली म्योर, अगर इसके साथ आप नेट्रोम्योर 6x भी मिला लें तो बहुत ही अच्छा नुस्खा बन जाता है। ये बायो नुस्खा बहुत प्यारा है, आप ये इस्तेमाल करें। एक और जो मैं अक्सर बहुत दफ़ा यूज़ भी कराता हूँ वो है ड्रोसरा, रियोमैक्स, काली म्योर और हाइड्रास्टस। ये बहुत प्यारा नुस्खा है, ये भी 200 में लें। अल्लाह ताला की ज़ात इंशाल्लाह आपको शिफा देगी। खुशक खांसी जो रात को सोने नहीं देती, आप महसूस करते हैं जी बहुत ज़्यादा इसने डिस्टर्ब किया हुआ है, उसके लिए ये आप एक स्पूंजिया, स्टेनम, सबाडीला और कोकस कैकटाई ये जो है ये मिला कर लें। इंशाल्लाह 30 में या 200 में खुदा ताला की ज़ात को बहुत फजल फरमाएंगे। फिर एक और बात आपसे मैं शेयर करना चाहता हूँ कि एक छोटा सा नुस्खा बिल्कुल ये भी खांसी में मुफीद है। इसमें एकोलाइट, आर्सेनिक, बेलाडोना 30 में ये 3 दवाइयाँ हैं। बाद दफ़ा ये होता है कि कमज़ोरी की वजह से बाद मरीज़ इतने कमज़ोर होते हैं कि वो बलगम निकाल ही नहीं सकते, बलगम खड़कती है उनमें, तो उसमें एंटम टाट 30 या 200 में इस्तेमाल कराएं। इंशाल्लाह बेफजल खुदा आप देखेंगे कि इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। खांसी जिसके साथ पेशाब निकल जाता हो, ये एक बड़ा बीमारी है। आपने देखा बूढ़े आदमियों में ये चीज़ आ रही है। बाज़ दफ़ा ये इसमें शर्मिंदगी से अभी होता है कि हल्की सी खांसी आई है और साथ पेशाब खता हो गया, उसमें आप ये दवाइयाँ इस्तेमाल कराएं। उसका बड़ा प्यारा है एसिडफास, वेरेटम एल्बम, किलकेरिया फास और फेरमफास। ये बेहतरीन नुस्खा 200 में इस्तेमाल करें। अल्लाह के फजल से जो पेशाब खता होता है इससे भी आस्ता आस्ता कवर अप हो जाएगा। अल्लाह ताला की ज़ात आपको खुशो खरम रखे, आपकी फैमिली को खुशो खरम रखे, हमें भी दुआ में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह।